हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हो आप सब? आप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस आज मैं हूं अपने कॉलेज में। तो मेरी कॉलेज लाइफ स्टार्ट हो चुकी है और मैं हूं जीबीपी आईटी गुरुद्वारी में। अभी इंडक्शन डेज चल रहे हैं। तो आज हमारा कॉलेज ट्रिप है। ये आयुष भाई, आज हम जा रहे हैं श्रीखाल। और ये है उत्कर्ष भाई, और ये है सुमित भाई, और ये हमारे स्माइल भाई है। आपने पहले व्लॉग्स में कभी ना कभी तो देखे होंगे, क्योंकि इन्होंने मैंने कोचिंग साथ में करी थी। तो गाइस आ चुके हम कैंपस से बाहर, और ये हमारे कृष भाई और ये राज भाई। हेलो गाइस, ये तो पहला व्लॉग है यहाँ का। अभी देखना सुमित भाई को क्या क्या खुलता है राज सबके। पूरे रास्ते में धूप ही धूप है और हम ढंग से आज पॉपकॉर्न बनने वाला हमारा। एक बच्चे को तो पहले चक्कर आ गया था उधर ऑडिटोरियम के सामने। ये सही बात है भाई, ये लड़के अब सही है। एडवांस जनरेशन विद द एडवांस इक्विपमेंट्स। ये हमारे गार्ड अंकल। हाँ जी हाँ। अंकल आपको कितने साल हो गए हमको भी बच्चों के साथ? 20 साल से काम देख रहे हैं। बच्चे थक गए गाइस, लेकिन अंकल नहीं। तो गाइस आ गए हैं खांडू सेन की जेल, जो कि बहुत फेमस है। बॉडी की फेमस जेल से बोलते हैं ना खांडू सेन की जेल को। दिग्गज कैदियों को रखा जाता है, ऐसा सुमित भाई का बोलना है। तो यहाँ से गाइस अभी रोडवेज भी निकली थी, जिसमें जब मैं देहरादून रहता था तो थली सेन से उसी रोडवेज में जाता था। ठीक पीछे यहाँ पे पूरा हिमालय दिखता है, सारी रेंज दिखती है। पंचाचूली, केदार रेंज दिखती है, त्रिशूल रेंज, त्रिशूली बोलते हैं ना, बंदरपूंछ सब, चौखंबा। लेकिन अभी अगस्त का महीना चल रहा है और थोड़ा इसमें बादल लगे रहता है हिमालय के साइड तो श्रीनगर का व्यू भी आता है। इस झुंड में पता नहीं चला कि कब मंदिर आ गया चलते चलते। 3 किलोमीटर, कितने किलोमीटर था? शायद 3 किलोमीटर था। शॉर्ट आउट टू राघव भाई। तो अब थोड़ी छाव है गाइस, नहीं तो अभी तक धूप में। गाइस अभी हम उठे हैं। मैं हूँ मेरा ब्रो। हेलो ब्रो, ये हमारा दोस्त है। नाम बोले तेरा बिल्कुल किन्ना कर दिया जट्टा जट्टी तेरा, तू यारी केरा ला के देख ले।